अस्सलामुअलैकुम गाइस, आज की इस वीडियो में है अनबॉक्सिंग। तो मैं आ गया हूँ फिर से क्यूब्स लेकर। मैंने ये कुछ क्यूब बाय किए हैं अभी कुछ देर पहले, 1-2 घंटे हो गए उन्हें। एक मिनट ज़रा कैमरा सही से स्टेबल करना, ठीक है। तो ये है हमारा विंड मिल क्यूब। ये मैंने इसकी वीडियोस देखी थी, फिर मैंने ये लेना था तो फिर मैंने ले लिया। और ये है जी हमारा बैरल क्यूब, जिसके बारे में कई से लोगों को पता होगा लेकिन कुछ लोगों को नहीं पता होगा, तो मैं अभी दिखा दूंगा। और ये हमारा एक नॉर्मल 3x3, इसकी मुझे ज़रा ज़रूरत थी। मेरा जो पिछला 3x3 था ना, वो हो गया था ख़राब, उसके ऊपर स्क्रैचेस पड़ गए थे। इसको हम लोग ज़रा खोलते हैं। सबसे पहले 3x3 खोलते हैं। ये बेकार चीज़ है। और ये हमें तोहफा मिल चुका है एक, ये चेक करें। तो एक बार इसकी टर्निंग चेक करते हैं। अच्छा, इसमें अगर थोड़ा सा ल्यूब होना तो ये बहुत अच्छा क्यूब है। वाह जी वाह, तोहफा ये सही नहीं है। चलें अगले क्यूब की तरफ चलते हैं, जो कि है हमारा विंड मिल क्यूब। इसके डब्बे पे इसका नाम नहीं लिखा हुआ। और ये एक शेप शिफ्टर पजल है। भाई वापस अभी हम ये काम नहीं कर सकते। किसी और वीडियो में मैं आपको इसको स्क्रैम्बल करके दिखाऊंगा और इसको सॉल्व करके दिखाऊंगा। और फिर एक वीडियो में मैं आपको ये सॉल्व करना सिखाऊंगा। चलें इसको भी साइड पे रखते हैं। अच्छा, इसकी कंपनी क्या है? सेम है, पता नहीं क्या है। चलें आप अगले क्यूब की तरफ बढ़ते हैं। बैरल क्यूब। ये है हमारा बैरल क्यूब। इसको यूं करके रोटियां बेल सकते हो। कैमरा कहाँ भाग रहा है? ऐसे लड्डू बना सकते हो। और ये भी एक शेप शिफ्टर पजल है, अगर इसको यूं करके स्क्रैम्बल ना किया जाए तो। अब इसकी शेप शिफ्ट करके दिखाते हैं। ये बहुत आसान है। ये एक बहुत ज़्यादा अच्छा क्यूब है, जिसको बस थोड़ा सा ही, अगर आपको 3x3 सॉल्व करना आता है तो ये भी आपको आ ही जाएगा। इसकी टर्निंग चेक करते हैं, अच्छी है। लेकिन हम इस वीडियो में एक चीज़ भूल गए हैं, विंड मिल क्यूब की टर्निंग चेक करना भूल गए। असल में ना इसके जो पीसीज हैं ना, ये ज़रा यूँ है, तो इसमें हम लोग फास्ट टर्निंग नहीं कर सकते, वरना इसकी टर्निंग बहुत अच्छी है। अच्छा क्यूब है। इसको थोड़ा सा टाइट करना होगा और इसमें थोड़ा सा ल्यूब की कमी है इसमें। तो ये थे हमारे आज के ये क्यूब्स। अब एंड पर एक 3x3 का सोल्व।
हमारी वीडियो का एंड यहाँ पर होता है। और आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और खुदा हाफ़िज़।